पुरुषों को सही तरीके से काम करने के लिए और उनकी प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने के लिए सप्लीमेंट लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर पुरुष को काम के सिलसिले से कभी कभार बाहर आना जाना पड़ता है। वहीं आजकल काम में प्रेशर और कंपटीशन बहुत बढ़ गया है, इसलिए आज के ज़माने में पुरुषों को काफ़ी स्ट्रेस का सामना करना पड़ता है। वहीं नियमित आहार न होने की वजह से शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और फिर यही कारण से स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं शुरू हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल बहुत कम उम्र में ही पुरुष लोग हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों के शिकार हो रहे हैं। आप लोगों ने कई किस्से सुने होंगे कि 30-35 ईयर के आदमी की हार्ट अटैक आने की वजह से मौत हो गई। सो फ्रेंड्स, आपकी इन्हीं समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए और आपके शरीर को स्वस्थ और एक्टिव बनाने के लिए कैप्सूल को आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर तैयार किया गया है, सिर्फ पुरुषों के लिए। यह कैप्सूल पुरुषों के शारीरिक और मानसिक दोनों स्वास्थ्य पर काम करता है। यह कैप्सूल अश्वगंधा, शतावरी, गोक्षुर, सफ़ेद मुसली, शिलाजीत, वेदारीकंड, बांग भस्म, लोहा भस्म जैसी आयुर्वेदिक औषधियों को मिलाकर बनाया गया है। ये सभी औषधियों की आयुर्वेद में पुरुषों के स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने में काफ़ी महत्व है। इसमें मिलाई गई अश्वगंधा आयुर्वेद में केंद्रीय जड़ी बूटियों में से एक है। हजारों वर्षों में आयुर्वेदिक चिकित्सा में इसका इस्तेमाल सभी मौसमों में प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के लिए, शरीर पर नकारात्मक प्रभाव के तनाव को कम करने के लिए किया गया है। अश्वगंधा इम्यूनिटी को बढ़ावा देता है। ये थकान और सामान्य कमजोरी से लड़ने के लिए एक उपयोगी जड़ी बूटी है। अश्वगंधा शरीर में टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने के लिए जाना जाता है। यही कारण है कि इसका उपयोग एथलीट्स के प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए किया जाता है। यह जड़ी बूटी मांसपेशियों को मजबूत बनाने और शरीर और माइंड के कोऑर्डिनेशन को बढ़ावा देता है। वहीं शतावरी एक कामोत्तेजक है और बांझपन के उपचार में या कामुकता से संबंधित समस्याओं में उपयोग किया जाता है। यह जड़ी बूटी से समग्र स्वास्थ्य और स्टैमिना में सुधार आता है, जो बेहतर यौन प्रदर्शन करता है। यह पुरुषों में वीर्य उत्पादन को बढ़ावा देता है और सामान्य यौन इच्छा और प्रदर्शन को अच्छा करता है। वहीं इसमें मिलाया गया गोक्षुर मूत्र प्रणाली को सशक्त कर उसे हर विकार से बचाता है। यह यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस, मूत्रपथरी में बहुत ही लाभदायक है। यह शुक्राणुओं की संख्या और शुक्राणुजन्य की प्रक्रिया को बढ़ाने में भी मदद करता है। वहीं सफ़ेद मूसली विटामिन अल्कोलॉइड से भरपूर है और इसमें प्रोटीन, पॉलीसेकेराइड और कार्बोहाइड्रेट भी है। यह पुरुषों के स्वास्थ्य का सबसे अच्छा दोस्त है। इसमें पुरुष प्रजनन विकार, नपुंसकता, कम शुक्राणुओं की संख्या और शीघ्र पतन आदि को बहाल करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला एक शक्तिशाली एक्टिवेटर एजेंट है। वहीं शिलाजीत लेने वाले पुरुष अपने टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ावा देते हैं और एक व्यक्ति को मांसपेशियों के मसल टिश्यू की रक्षा के लिए उच्च टेस्टोस्टेरोन के स्तर की ज़रूरत होती है। वसा दूर रहती है इससे। शिलाजीत नर्वस सिस्टम को मजबूती करता है और तनाव, मानसिक थकान, मिर्गी और चिंता को निकालने में मदद करती है। यह बेहतर एकाग्रता का भी प्रचार कर सकता है और सीखने की क्षमता बढ़ाने और स्मृति बढ़ाने में मदद कर सकता है। वहीं बांग भस्म मन और शरीर को आराम करने में मदद करता है। यह शरीर से आंतरिक गर्मी को हटा देता है और शरीर के तापमान को ठंडा करने में मदद करता है। वहीं वेदारीकंड एक विशेष रूप से निचले पेट में पित्त और वात पर काम करता है। यह जड़ी बूटी शरीर की सूखापन कम कर देता है और इजी बावल मूवमेंट्स को आसान बनाता है। यह कब्ज से राहत में बहुत उपयोगी है। सो फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर देखा कि ये सभी औषधियाँ कितनी पावरफुल है और ये पुरुषों के स्वास्थ्य को सुधारने के लिए कितनी ज़रूरी हैं। वहीं इसका सेवन करना भी बहुत ही आसान है। यह आपको रोज़ सुबह शाम एक एक कैप्सूल पानी के साथ लेना है। सो मेल फ्रेंड्स, यूज़ अयुस्तम मेल टोन कैप्सूल एंड स्टे हेल्दी, फिट एंड एनर्जेटिक।